हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं अपने चैनल हिंदी मीडियम टेक में। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में जो है आप सभी को मैं बताने वाला हूं कि कैसे आप जो है रैम को अपने लैपटॉप में जो है इंसर्ट कर सकते हैं। अगर आप अपने लैपटॉप की परफॉर्मेंस को जो है बढ़ाना चाहते हैं तो जो है एक्सटर्नल जो है आप रैम ख़रीद के इसमें लगा के और जो है अपने लैपटॉप को जो है स्पीड अप कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं जो है उसी के बारे में बताने वाला हूं। और जो है इस वीडियो को आप जो है शुरू से लास्ट तक देखते रहिएगा, तो जो है आपको जानकारी मिल जाएगी कैसे जो है आप अपने लैपटॉप में जो है रैम को इंसर्ट कर सकते हैं। तो चलिए जो है वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको अपने लैपटॉप की जो है अभी की प्रेजेंट जो है रैम है वो दिखा देता हूँ कितने जीबी की है। तो चलिए हम चलते हैं पीसी के प्रॉपर्टीज़ में। सबसे पहले तो यहाँ मैं दिस पीसी पे जाके जो है इसकी प्रॉपर्टीज़ में जाऊँगा, तो यहाँ पे आपको मैं दिखा सकूँगा कि इसकी जो है अभी स्पेसिफिकेशंस क्या है, तो इसमें कितना जीबी का रैम है। तो यहाँ पे चलिए चलते हैं, हम सेटिंग्स में आ चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा जो रैम है वो अभी तो 2 जीबी है और इसमें जो है मैं 4 जीबी की रैम लगाने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं अपना जो है लैपटॉप यहाँ पे ले लेता हूँ और जो है पीछे की तरफ इसे हमें टर्न करना होगा, क्योंकि जो है पीछे से ही हम इसका रैम लगाएंगे। तो यहाँ पे जो है हम स्क्रू ड्राइवर लेके इसके पैनल को खोलना होगा। तो यहाँ पे हम सबसे पहले जो है इसके पैनल को खोल लेते हैं। तो यहाँ पे आपको जो है बहुत ही जो है सावधान रहना होगा। इसके पैनल को खोलते वक्त आपको जो है सही वाला पैनल आपको खोलना पड़ेगा। मेरा लैपटॉप जो है वो तोशिबा का है और जो है दूसरे लैपटॉप्स में जो है डिफरेंट हो सकता है। तो आप खोलने से पहले इसकी बैटरी को जो है रिमूव कर लें, ताकि जो है आपके लैपटॉप में कोई करंट पास ना हो और जो है आपका लैपटॉप जो है पूरी तरह से बंद हो जाए। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे जो है इसकी बैटरी को इस तरह से यहाँ से निकाल लेता हूँ, तो जो है इसमें कोई करंट पास नहीं होगा। और यहाँ से मैं इसके पैनल को भी खोल लेता हूँ। यहाँ से मैं इस तरह इसके स्क्रू ड्राइवर्स को जो है निकाल चुका हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हार्ड ड्राइव और इसके बाजू में यहाँ पे रैम का सेक्शन है। तो इस रैम के सेक्शन में जो है मैं ये 4 जीबी का रैम जो मैंने ऑर्डर किया था उसको जो है यहाँ पे लगाने वाला हूँ। तो नीचे पहले से ही 2 जीबी की जो है रैम लगी हुई है। यहाँ पे मैं जो है 4 जीबी की रैम इस तरह इस जो है पोजीशन में यहाँ पे लगाऊंगा। तो यहाँ पे जो है मैंने इसको यहाँ पे बहुत ही सावधानी से जो है इंसर्ट जो है कर दिया है। और इसके बाद जो है ये पहले अच्छे से बैठ जाए तो ही जो है हमें इसे यहाँ से जो है पैनल को ऊपर से लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये जो है बैठ चुका है। अब ये अच्छे से जो है बैठ रहा है यहाँ पे। तो अब इसके बाद हम इसे नीचे थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि जो है ये फिक्स हो जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरी तरह से जो है फिक्स हो चुका है। तो अब इसके ऊपर जो है हम अपना पैनल लगा देंगे और इसे स्क्रू ड्राइवर से जो है लॉक कर देंगे। तो यहाँ पे जो है मैं इसे पहले लगा देता हूँ। तो उसके बाद ही हम जो है लैपटॉप को ऑन करेंगे, उसके पहले हम जो है लैपटॉप को ऑन नहीं करेंगे। तो यहाँ पे मैं अच्छे से जो है इसको लगा देता हूँ और इसका स्क्रू ड्राइवर भी जो है यहाँ पे अच्छे से लगा देता हूँ, ताकि जो है पैनल बंद हो जाए। और इसकी बैटरी को भी हमें लास्ट में लगाना है। तो जल्दी जल्दी से मैं यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर को लगा लेता हूँ, उसके बाद जो है बैटरी को हम लगा लेते हैं यहाँ पे। तो इसकी बैटरी को जो है मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ। उसके बाद जो है हम लैपटॉप को ऑन करेंगे। तो चलिए अब इसे हम टर्न कर लेते हैं, उसके बाद जो है इसे ऑन करेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे टर्न कर लिया है और इसके बाद जो है देखते हैं हमारा रैम जो है कितना जीबी का होता है। तो यहाँ पे मैंने इसे टर्न करने के बाद पावर ऑन कर लेता हूँ जल्दी से। तो यहाँ पे ये पावर ऑन हो चुका है। पावर ऑन होने के बाद जो है हम जाएंगे फिर से दिस पीसी में और इसकी प्रॉपर्टीज़ को जो है चेक करेंगे कि कितना जो है कितना जीबी का हमारा रैम बढ़ा है। तो यहाँ पे मैं सिंपली स्क्रीन रिकॉर्डर लगा के आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं 2 जीबी का पहले मेरा रैम था जो है, तो मैंने उसके बाद 4 जीबी का रैम इसमें इंसर्ट किया है। उसके बाद जो है मेरा रैम 6 जीबी हो चुका है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।